बाल तो बहुत खराब हो चुके हैं, चलो इससे ही झाड़ लेती हूँ। अरे बुढ़िया ये क्या कर रही हो तुम? लाओ इधर दो, ये मेरे बाल झाड़ने का कंघा है। मुझे दादी के लिए जल्दी से कंघा बनाना होगा। आज तो दादी ने कितने खतरे वाला काम किया, क्या पता उन्हें लग जाती तो। मैं आपको बता दूं कि ये मेरे पड़ोस में रहती है। इन्होंने बहुत दिनों से कंघा नहीं देखा क्योंकि वो बहुत गरीब है। अरे वो मेरे पड़ोस में रहती है, इसलिए मुझे पड़ोसी होने के नाते उनकी मदद करनी होगी। अगर आपको भी मेरी मदद करनी है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और ये कंघा बन के तैयार है, अब इसे दादी को दिखाती हूँ। दादी ये देखो मैंने आपके लिए कंघा बनाया है। अरे बेटा तुमने बहुत अच्छा कंघा बनाया है, तो इसलिए तुम ही मेरे बाल झाड़ दो।